লম্পট যুবকদের উচ্চ শব্দসম্পন্ন বাইকের সাইলেন্সার খুলে রোলার দিয়ে নষ্ট করল পশ্চিম জেলার ট্রাফিক প্রশাসন রবিবার এমবিবি কলেজ সংলগ্ন এলাকায় রোলার দিয়ে নষ্ট করা হয় এই সাইলেন্সারগুলো দীর্ঘদিন ধরে এই বাইকগুলো যন্ত্রণায় অতিষ্ঠ ছিল সাধারণ মানুষ আগরতলা শহরে এবং শহরতলি এলাকাতে কিছু উশৃঙ্খল এবং নেশাখোর যুবক সারা ব্যাপী ঘোরাঘুরি করে তাদের কাছ থেকে উদ্ধার হয়েছে এই বাইকের সাইলেন্সারগুলো তারা মেকানিক থেকে বাইকের সাধারণ সাইলেন্সার পরিবর্তন করে উচ্চ শব্দ সম্পূর্ণ সাইলেন্সার লাগিয়ে পথচারীদের বিরক্ত করে তারা মনে করে এভাবে যাতায়াত করলে মানুষ তাদের নায়ক মনে করবে এবং সামনে যারা গাড়ি নিয়ে চলাচল করছে তারা তাদের পাশ দিয়ে দেবে কিন্তু সম্পূর্ণ যুবকরা জানে না তাদের মানুষ করে রবিবার এমবিবি কলেজ সংলগ্ন এলাকায় পশ্চিম ত্রিপুরা ট্রাফিকের জেলা পুলিশ সুপার কান্তা জাহাঙ্গীরের নেতৃত্বে চারশো দশটি সাইলেন্সার নষ্ট করা হয় ট্রাফিক এসপি জানিয়েছেন উচ্চ শব্দ সম্পূর্ণ বাইকগুলো আটক করার পর আদালতের অনুমতি নিয়ে ট্রাফিক পুলিশ বাইকগুলো সাইলেন্সার খুলে ফেলে এবং তাদের বিরুদ্ধে আইনি পদক্ষেপ গ্রহণ করা হয় সাধারণ পথচারীদের এভাবে বিরক্ত করার জন্য এ ধরনের বাইক চালকদের দশ হাজার টাকা জরিমানা এবং বাইক আটক করার নিয়ম রয়েছে যারা এগুলো করছে তাদের উদ্দেশ্যে তিনি সতর্ক বার্তা দেন তিনি বলেন আগামী এই ধরনের বাইক আটক করে কঠোর পদক্ষেপ নিতে ট্রাফিক প্রশাসনের নজর রয়েছে ट्रैफिक पुलिस द्वारा रेगुलरली कुछ ना कुछ स्पेशल ड्राइव की जा रही है अभी हमने मॉडिफाइड साइलेंसर के अगेंस्ट में हम लोग एक्शन ले रहे थे तो उसी श्रृंखला में हमने कोर्स से परमिशन लेके के चार सौ तो दस साइलेंसर को हम लोग आज डिस्ट्रॉय करेंगे हम कई दिन से इनके अगेंस्ट में एक्शन ले रहे थे और तो इस तो सबको पता है कि मॉडिफाइड साइलेंसर जो हैं ये हेल्थ हिजाड भी करते हैं नॉइस पॉल्यूशन भी करते हैं एंड एनवायरमेंटल भी पॉल्यूशन करते हैं और उसके साथ ही साथ वाला जो ड्राइवर है बड़े लोग हैं या बच्चे हैं उनको भी डिस्टर्ब करते हैं तो इनके अगेंस्ट में इसलिए हम लोग एक्शन ले रहे थे और ये हम लोग सब यंगस्टर्स को स्पेशली यंगस्टर को हम ये मैसेज देना चाहते हैं कि आप जब भी मॉडिफाइड साइलेंसर को यूज़ करें तो दो बार सोचें क्योंकि आपका व्हीकल भी इसकी वजह से सीज हो सकता है आपका मोडिफाइड साइलेंसर तो सीज होगा ही एंड सेक्शन 190 के सेक्शन सब सेक्शन टू में आपका टेन थाउजेंड तक का फ़ाइन मनी है या इंप्रिजनमेंट भी हो सकता है अगर कोई रिपीटेड ऑफेंडर है आपका डी एल सीज़ हो सकता है तीन महीने के लिए आपका डी एल सस्पेंड हो सकता है तो इस तरह की कोई भी लीगल कॉम्प्लिकेशन में ना फंसें स्पेशली यंगस्टर्स को मैं देखती हूँ अर्ली मॉर्निंग आवर्स या इवनिंग आवर्स में काफी आ, हाई स्पीड से और हाई ये यूज़ करते हैं तो इसीलिए हमने ये एक्शन लेना शुरू किया है मैसेज चार आज कितना अब कर रहे हैं। हम 410 साइलेंसर को आज डिस्ट्रॉय कर रहे हैं लेकिन हमारा ये एक्शन जारी रहेगा अभी और भी हम लोग कोर्ट से परमिशन लेकर टाइम टू तो टाइम हम इनको सीज करेंगे तो अबिल्ध साधारण मानुषे दावी कठोर पद ग्रहण करार्जी